दोस्तों, अक्सर आपने देखा होगा कि जब भी आप कभी हाई टेंशन लाइन के ऊपर से गुजरते हैं तो वहां पर आपको एक अजीब सी आवाज आती है और इस आवाज को हमिंग साउंड कहा जाता है। और ये आवाज कुछ इस तरह की होती है। तो आपके मन में कभी ये सवाल आया है कि बिजली के तारों से इस तरह की आवाज क्यों आती है? आखिर ऐसा होता क्यों है? इसके पीछे का साइंस क्या है? देखा जाए तो 220 केवी की ट्रांसमिशन लाइन में से ये आवाज नहीं आती है, लेकिन कई बार जब बारिश का मौसम होता है या बारिश हो रही होती है तो उस दौरान इसमें से भी इस तरह की आवाज आने लगती है। और अगर बारिश का मौसम नहीं होता है तो ये आवाज नहीं आती है। और वही जो 400 केवी की ट्रांसमिशन लाइन होती है उसमें से आवाज हमेशा आती रहती है, लेकिन इसमें से ये आवाज थोड़ी कम आती है। लेकिन पावर थोड़ी और बढ़ा दी जाए, यानी कि 770 केवी कर दी जाए, तो उसमें से ये आवाज हमेशा ही आती रहती है। और ये आवाज धीरे धीरे नहीं आती है, बल्कि हमें इसमें से काफी तेज आवाज सुनाई देती है। मतलब ये हुआ कि अगर आप ट्रांसमिशन लाइन के आसपास से गुजरते हैं तो आपको